मिले और गला दबाने की कोशिश करे तो अपने दोनों हाथों को हमलावर के हाथों के बीच से जोड़िये फिर जुड़े हुए हाथों को पूरी तेजी से दोनों तरफ खोलिये इससे हमलावर की पकड तुरंत छुट जाए इसके बाद दोनों हाथों की हथेली से उसके कानो पर पूरी ताकत के साथ प्रहार करें इससे हमलावर का सिर्ध जहना जाएगा फिर उसकी आखों में उंगलियों को गाड़ दे और उसका संतुलन बिगड़ते ही अकमे दोनों हाथों से उसके चहरे पर पकड़ बनाकर हमलावर का वजन फुद पर से हटाते हुए उसे दूसरी ओड़ धके ले फिर फुर्ती से उठे और हमलावर की करदन पर जटका दे जटके का ड़ उसे उठने रही देगा किद्नापिंग यानि अपहरन की स्थिती में किसी को भी एक से ज़ादा व्यक्तियों का सामना करना पड़ सकता है पर सेल्फ डिफेंस की टेखनीक्स के जरिए हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कभी आप अपहरन का शिकार हो जाएं तो सबसे पहले अपने पचाप में अपहरन करताओं पर हमला करें अमोमन वो एक से ज़ादा ही होंगे ऐसी में किसी एक के चहरे या ठोड़ी पर अपने सिर से बार करें फिर हाथ आई किसी भी चीज़ को हथियार बना कर दूसरे की आँख पर वार करें अपने बचाप के लिए आप अपनी कोहनी का भी इस्तमार कर सकते हैं इसके बाद तुरत अपनी कोहनी और कलाई के बीच के भाग से ड्राइवर की गरदन पर पूरी ताकत से जोर डालें ताकि उसका सिर स्टेरिंग या हॉर्ण पर लग कर आहत हो जाए इस मौके का फाइदा उठाएं और जल्दी ही गाड़ी का दर्वाजा खोल कर वहां से भाग जाएं सेल्फ डिफेंस में हमारे हाथ हमारा सबसे बड़ा हथियार है लेकिन अगर हमारे हाथ जगड भी लिए जाएं तो भी हम अपना बचाप कर सकते हैं अगर कोई अचानक आप पर हमला करे और जबर्दस्ती आपके उपर आकर आपके दोनों हाथों को जकड ले तो तुरंत अपने हाथों को बाहा कियों थीचे ताकि बदमाश का चहरा नीचे आपके सिर के पास आजाए फिर अपने सिर से उसके चहरे या थोड़ी पर प्रहार करे इससे आपके हाथों पर उसकी पकड कमजोर पढ़ जाएगी फिर अपने हाथ छुडा कर उसकी गर्दन मोर दे और जैसे ही बदमाश अपना संतुलन खो दे तो उसका वजन खुद पर से हटाते हुए उसे दूसरी ओर धके ने और साथ ही उसके दोनों पैरों के बीच में जगा बना कर उसके पेट और जांग के बीच के भाग यानि नाजुक अंग पर प्रहार करें हम लड़कियां जोती का वो स्वरूप है जो पूरी दुनिया को रौशन कर सकती है और जरूरत पढ़ने पर वो जोती आत्मरक्षा के लिए ज्वाला भी बन सकती है दिल्ली पुलिस की स्कूवाग टीम तमाम लड़कियों से बस इतना ही कहती है का भी आवकियों से लिए्ट, बत्रीघ, बत्रीगाग जिए जोती है झाल झाल झाल